हेलो राहुल जी, कोई आपको कब से फ़ोन कर रहा है। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो राहुल जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिजी हो? किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो राहुल जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। राहुल जी, आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। सो प्लीज़ पिक अप द कॉल राहुल जी।